Xiaomi एंड Redmi यूजर्स, अगर आपके मोबाइल में भी ऑटोमेटिक आवाज़ आना बंद हो चुकी है तो आप अपने मोबाइल में सेटिंग में जाके चेक करिए, क्योंकि उसमें भी ऐसे आपको अपडेट दिखेगा MIUI 14 का, जो कि 3.4 GB का है। उसे जल्दी से जल्दी अपडेट कीजिए, और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे उसके ऊपर ये अपडेट होना चालू हो जाएगा। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हो, ये अपडेट होना चालू हो जाएगा। अगर ये परेशानी इससे भी सॉल्व नहीं होती है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसमें मैं परेशानी का हल दिखा दूंगा। अगर आपके मोबाइल में इतना इंटरनेट नहीं है भी 3.4 GB, तो नियरेस्ट में जहाँ वाईफाई हो वहाँ जाके इसको अपडेट कर लीजिए, क्योंकि आप अगर अपने मोबाइल के डेटा से करोगे तो 2 दिन जाएंगे, अगर आप वाईफाई से करोगे तो उसमें समय नहीं जाएगा। मैं कर रहा हूँ अपने वाईफाई से, मेरी वाईफाई का नाम है सुमित, उस वाईफाई से मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। देखते हैं सेटअप होने के बाद मैं वीडियो अपलोड करूँगा। आप देख सकते हो ये इसकी आवाज़ आती है नहीं, अभी के लिए इसकी आवाज़ नहीं आ रही। मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ, कोई सा भी नॉर्मल सा। तो ये आप देख सकते हो ये यहाँ पे आवाज़ फुल है एंड इसकी कोई आवाज़ नहीं आ रही है। एक बार मैं इसको अपडेट होने के बाद बताता हूँ भी क्या हो रहा है क्या नहीं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए। ये है रेडमी का Note 10 Pro Max, जो कि एक 4G मोबाइल है। इसमें 2 स्पीकर मिलते हैं, ऊपर और नीचे। यहाँ से जैसे आप यहाँ पे टैप करोगे ये रिबूट होना स्टार्ट हो रहा है। लिसन, ये भी रिबूट हो रहा है, देखते कितना टाइम लगता है। रिबूट होने के बाद मैं इन्फॉर्म करता हूँ आपको। आप स्क्रीन पर देख सकते हो इसको मैंने जैसे वापस इसको जैसे मैंने अपडेट किया, इसके बाद देख सकते हो ये आवाज़ आ चुकी है वापस। पहले नहीं आ रही थी बट अब आवाज़ आ चुकी है। ये सेम मोबाइल है, आप देख सकते स्क्रीन पर। अगर ऐसे आपके मोबाइल की भी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई हो तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। मोर वीडियो देखने के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।